बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, की ताज़रीन करंट वेदर रिपोर्ट के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने 16 मई बरोज़ मंगल 25 शवाल की वेदर रिपोर्ट जारी करते हुए मज़ीद मूसलाधार बारिशों, तूफ़ानों, आंधियों की पेशगोई कर दी। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद की। नाज़रीन, मंगल के रोज़ इस्लामाबाद में तेज़ हवा गरज चमक के साथ 10% बारिश का इम्कान है। टेम्परेचर कम से कम 22 और ज़्यादा से ज़्यादा 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। बात करें सुबह पंजाब की, तो मंगल के रोज़ सुबह के बेहतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा और जिन शहर में बारिश का इम्कान है उनमें मरी, गलिया, खिता, पटवार, सियालकोट, गुजरात, सरगोदा, सहीवाल, डीजी खान में आंधी और गरज चमक के साथ हल्की बारिश का इम्कान है। पंजाब के बाद बात करें सुबह खैबर पख्तूनख्वा की, तो मंगल के रोज़ सुबह के बेहतर अजला में दिन के वक्त मौसम खुश्क और गर्मी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। ताम, चतराल, दीद, सवात, एबटाबाद, मानसेरा, मोहम्मद कुरम और कोस्तान में मतलब जुज़विया बरालूद रहने के अलावा तेज़ और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और इसके अलावा बात करें सुबह बलूचिस्तान की, तो मंगल के रोज़ सुबह के बेहतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। ताम, कलात, बारखान, खंजार और गिरदनवा में तेज़ और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। बलूचिस्तान के अलावा बात करें सुबह सिंध की, तो मंगल के रोज़ सुबह के बेहतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। ताम, सखर, लाड़काना, कराची, दादू और गिरदनवा में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और अगर बात करें कश्मीर और बलूचिस्तान की, तो मंगल के रोज़ कश्मीर और बलूचिस्तान में जुज़विया बरालूद रहने के अलावा चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और आखिर में आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और द करंट रिपोर्ट को सब्सक्राइब कर दीजिए।